ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਸਾਰੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦਾ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਲੈਣਾ ਦਿਨੋ-ਦਿਨ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤਰ੍ਹਾਂ-ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਰੀਜ਼ਨ ਦੱਸਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰਿਜੈਕਸ਼ਨਸ ਲੱਗ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਅੰਕੜੇ ਸਰਕਾਰੀ ਆਏ ਨੇ ਜਨਵਰੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 31 ਮਾਰਚ ਤੱਕ ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਕਿੰਨੇ ਵੀਜ਼ੇ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਭਾਵੇਂ 2024 ਚ ਕਿੰਨੇ ਵੀਜ਼ੇ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਸੀ ਇਹਦੀ ਤੁਲਨਾ ਵੀ ਕਰਨਗੇ ਅਮਰਜੀਤ ਜੀ ਔਰ ਕਾਰਨ ਵੀ ਦੱਸਣਗੇ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਿਫਿਊਜ਼ਲ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਰੀਜ਼ਨਸ ਕਰਕੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਹੁਣ ਫੈਸਲਾ ਕੀ ਹੈ तमाम ਪੁਆਇੰਟਸ ਹਾਈਲਾਈਟ ਕਰਨਗੇ ਕਮਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਚਾਹੂੰਗਾ ਪੂਰਾ ਵਿਸਥਾਰ ਦਿਓ ਸੋ ਬੱਚੋ ਮੈਂ ਅੱਜਕਲ ਇੱਕ ਬੜੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਪੈਦਾ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਉਹ ਐਸੀ ਕੰਟਰੀਸ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਚਾਹਤੇ ਹਨ کہیں ਨਾ کہیں ਜਿੱਥਾ ਪਰ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸੈਟਲਮੈਂਟ ਫਿਊਚਰ ਸੇਫ ਰਹਿ ਸਕੇ ਉਨ੍ਹਾਂ ਕੀ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਕੀ ਰਿਟਰਨ ਮਿਲ ਸਕੇ तो कनाडा उनके लिए एक ऐसा डेस्टिनेशन है जहां पर वो जा रहे हैं जाना चाहते भी हैं कि वहां पर इजी सेटलमेंट होती है लेकिन आज की डेट में जिस तरह से कनाडा रिस्पॉन्ड कर रहा है बच्चों को जिस तरह से वीजा रिजेक्शन का रेट बढ़ा हुआ है बहुत सारे बच्चों को नाजायज रिफ्यूजल्स कभी भी पहले इस तरह के रिफ्यूजल्स बच्चों को नहीं दिखते थे बहुत सारे वियर्ड रीजन आपके बैंक की ट्रांजेक्शन नहीं है या हमें लगता है आपकी फाइल किसी कंसल्टेंट के द्वारा लगाई गई है क्योंकि हमें ऐसी सिमिलर फाइल्स और बच्चों की मिल रही है आपका पीटी स्कोर इतना पर्टिकुलर चाहिए ये तमाम मुश्किलें जो हैं वो कहीं ना कहीं वीजा लेने में बच्चों को मुश्किल कर रहे हैं अगर आंकड़ों की फिगर्स की बात करें इंडिया के अंदर तो जो आंकड़े नंबर्स कनाडा की तरफ से रिलीज किए गए हैं जनवरी से लेके और 31 मार्च तक जो वीजा इशू हुए है, हैं 2025 में और इसी महीने में जनवरी से मार्च तक जो वीजा 2024 में मिले थे उसके मुकाबले तकरीबन 31 परसेंट कम वीजा से दिए गए हैं इस बार तो जो नंबर है वो कहीं ना कहीं कनाडा कंट्रोल करने के लिए स्टूडेंट्स और अदर वर्क कैटेगरीज को भी कंट्रोल कर रहा है दूसरी तरफ से पी को लेके भी चीजों को कॉम्प्लीकेटेडली खड़ा किया जा रहा है तो इसी के बीच बच्चे कहीं ना कहीं एक सेकेंड ऑप्शन भी ढूंढते हैं तो एक ऐसी ही बहुत शानदार ऑप्शन मैं आपको देने वाला हूं दैट इज फिनलैंड फिनलैंड एक शेनेगन कंट्री है और शेनेगन में भी रह के इसकी एक खासियत बता दू मैं आपको चार कंट्रीज हैं टोटल शेनेगन के अंदर जिनको नॉर्डिक कंट्रीज कहा जाता है जिसके अंदर फिनलैंड है डेनमार्क है स्वीडन है और नीदरलैंड है ये चारों कंट्रीज के अंदर 70 टू 80 परसेंट पॉपुलेशन इंग्लिश बोलती सुनती समझती है दूसरा बड़ा बेनिफिट इस कंट्री का है फास्टेस्ट पीआर जैसे आपको कनाडा में जल्दी पीआर मिलती है स्टडी खत्म करने के बाद सेम तरीके से आप इस कंट्री में भी जल्दी पीआर ले सकते हैं यहां पर आपको पांच साल का लीगल स्टे चाहिए होता है वो लीगल स्टे आप स्टडी वीजा पे भी पूरा कर सकते हैं पोस्ट स्टडी वर्क वीजा पे पूरा कर सकते हैं और वर्क परमिट पे पूरा कर सकते हैं या तीनों को मिला के पूरा कर सकते हैं तो मतलब एक स्टूडेंट अगर तीन साल की बैचलर डिग्री करने जाएगा फिनलैंड तो एक तो कनाडा के मुकाबले खर्चा आधा भी नहीं है आधे से कम खर्चा है तो तीन साल की ग्रेजुएशन करने के बाद आपको दो साल का पोस्ट स्टडी वर्क वीजा मिलता है तो आपके पांच साल वैसे पूरे हो जाते हैं आप पी ले पाते हो जो मास्टर्स वाले लोग हैं वो दो साल की मास्टर्स करते हैं उनको भी दो साल का पीएसडब्ल्यू मिलता है एक साल का और वर्क परमिट या एक साल और स्टडी करके वो भी अपना पीआर पॉसिबल कर पाते हैं तो ये बड़े बेनिफिट है इसके अलावा यहां पर प्लस टू जो स्टूडेंट है वो भी अपने परिवार के साथ जा सकता है यहाँ ग्रेजुएशन वाला भी अपने परिवार के साथ जा सकता है यहां पर आप विद आइलेट्स विदाउट आइलेट्स दोनों तरह की ऑप्शंस आप ढूंढ सकते हो डाल मिल, मिल सकती है आपको पॉसिबिलिटी ऑफ वीजा ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट है यहाँ पे और सबसे बड़ा बेनिफिट ये भी होगा कि पीआर का रास्ते में आपको कोई दिक्कत ना तो आने वाली है स्पाउस के साथ जाओगे खर्चा कनाडा के मुकाबले आधा रहेगा तो ये सारे सुख अब आप फिनलैंड के अंदर ले सकते हो और वीजा सक्सेस रेट हंड्रेड परसेंट ब्रॉडवे के साथ अप्लाई करोगे तो एक बड़ा बेनिफिट ऐड कर देता हूं सारे ही पैसे आपको देने हैं ਵੀਜ਼ਾ ਲਗਣੇ ਕਿਉਂ ਸ਼ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬਰੌਡਵੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਅਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਕਮਰ ਮੌਜੂਦ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਪੁਆਇੰਟਸ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਏ ਨੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਹੈ ਤੇ ਉਹ 90238 90238 ਤੇ ਟੈਲੀਫੋਨ ਕਰਨ ਆਨਲਾਈਨ ਅਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਹੁਣਾਂ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕਰਨ ਕਮੈਂਟ ਕਰਨ ਜਾਂ ਈਮੇਲ ਕਰਨ ਬਰੌਡਵੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵੈਬਸਾਈਟ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਨੇੜੇ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰ ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਪੂਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹਾਸਲ ਕਰੋ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਦੂਰ ਕਰੋ ਫਿਰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਕਰੋ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ